ऐतिहासिक शैक्षणिक साहित्य व संस्कृतीची जोड म्हणजे स्मार्ट पुणेकर न्यूज कसं वाटलं हा कार्यक्रम जगगिनी महाराजांचा आहे अतिशय सुंदर हा कार्यक्रम आहे अतिशय हा सुंदर कार्यक्रम आहे याच्यामध्ये जे महाराज आहेत ते अतिशय उत्कृष्ट आहेत त्यांच्यामध्ये तुमच्या ज्ञानामध्ये पण प्रगती होईल आयुष्यातले दोन जरी शब्द तुम्ही त्यांचे ग्रहण केले तरी तुमची उत्तर उत्तर प्रगती होईल याच्यात ते मात्र शंका नाही माझं नाव सुनीता पिसाळ मी ॲक्सेंजर कंपनीत ॲज अ प्रॉडक्ट मॅनेजर काम करते हे गीता अमृत महोत्सव स्वामीजी गोविंदगिरी महाराज त्यांचा पंच्याहत्तरावा वाढदिवस आहे आणि त्याच्यासाठी देशभरातून लोक आले आहेत भागवत कथा ऐकायला आणि अनेक संत आलेले आहेत आणि रोज दोन तीन संतांच्या अशा कथा आहेत इथे उपदेश झाले त्यापैकी तुम्हाला कोणा काल भास्कर गिरीजी महाराजांचं कीर्तन अतिशय सुंदर झालं वारकरी महाराज आहे आहेत ते आणि आनंदीतलेच आहेत खूप सुंदर सांगितलं त्यांनी उपदेश गीतेवरती श्री आशारामजी बापूजी लवकरच बाहेर येतील त्यांच्यावरती अन्याय झालेला आहे खरं तर ते निर्दोष असूनही गेली अकरा वर्षांपेक्षा जास्त जोधपूर जेलमध्ये बंद आहेत हे अतिशय चुकीचं आहे एकदाही त्यांना पेरोल मिळालेली नाही संकल्पना असताना असतात राम मंदिरा हे अवघड हो तुमचं म्हणणं अगदीच बरोबर आहे हिंदूंचं राष्ट्र आहे आणि त्याच्यामुळेच आमची प्रार्थना आहे की केंद्र सरकारने राज्य सरकारनी आणि सगळ्या साधू संतांनी याच्यावर पुनर्विचार करून परत एकदा न्यायपालिकेनं निर्णय बघणं गरजेचं आहे आणि हिंदूंचं राष्ट्र असताना अशा संतांना अकरा वर्ष त्रास दिला जातो ही अतिशय लाजीरवाणी गोष्ट आहे नक्कीच याच्यावरती पुनर्विचार होणं गरजेचं आहे दोन हजार चार साली जेव्हा जयेंद्र सरस्वतींना नऊ महिने तुरुंगात ठेवलं होतं त्यावेळी सर्वात आधी दिल्ली जंतर मंतरवरती संतश्री आशारामजी बापूजींनी आंदोलन केलं होतं उपोषण केलं होतं त्यावेळी अनेक संतवृंद त्यांना जॉईन झाले आणि आत्ता अशी अपेक्षा आहे या साधू संतांनी मिळून बापूजींना बाहेर आणावं आंदोलन करावं उपोषण करावं कारण हिंदू संत जे सनातन संस्कृतीचा प्रचार प्रसार करतात त्यांनी एकत्र आलं पाहिजे आणि त्यांनी आवाज उठवला पाहिजे आणि न्यायालयात जो निर्णय दिला आहे त्याच्यातला पण त्रुटी काढून त्यांना व्यवस्थित न्याय दिला पाहिजे जना व्हॅलेंटाईन्स डे वगैरे फादर्स डे मदर्स डे एक्चुअली वेस्टर्न कल्चर मॅसा आहे की वो लोग मम्मी पापा के साथ रहते नाही बिलकुल भी उन लोक उन लगाव नाही आहे वो, वो एक दिन मनाते इसलिए ताकि वो अपने मम्मी पापा से मिले भाई से मिले बहन से मिले आपण तो हर एक दिन माता मातृ दिवस तो ये सब तर में के चक्कर पूरे बर्बाद हो रहे हिंदू है हिंदू राष्ट्र तो बनना ही चाहिए क्योंकि सनातन धर्म सबसे बड़ा धर्म है सबसे साइंटिफिक धर्म है और अभी मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूँ जितना अगर आप अर्थ से मून और अर्थ से सन तक का जो डिस्टेंस और उसका रेडियस है उसका रेशो मेजर करोगे तो अप्रॉक्सीमेटली 108 आएगा और 108 की तो अपन माला जब करते हैं मतलब जो कुछ भी पूरा साइंटिफिक है अभी यहाँ पर कुंभ मेला हर 12 साल में होता है और 12 साल में जो जुपिटर एक राउंड मारता है सन के राउंड तो ये भी मतलब कितना कैलकुलेशन कितना एक्यूरेट है अपना अपन कुंभ महाकुम्भ मनाते हर तीन साल में कुंभ रहता है फिर चौथे साल में महाकुंभ हो मतलब बारह साल में महाकुंभ होता है और महाकुंभ क्यों मनाया जाता है क्योंकि गुरु गुरु जो ग्रह है वो एक पूरा चक्कर काट रहा है सूरज के रूप इतना साइंटिफिक होने के बावजूद अगर हिंदू राष्ट्र मतलब हिंदुओं को वो पावर वो स्थान नहीं मिलेगा इतना ज्ञान होने के बाद तो क्या फ़ायदा इसलिए हिंदू राष्ट्र होना जरूरी है लोग ये सब मजहब है सब पंथ है धर्म एक भी नहीं है धर्म सिर्फ सनातन है बाकी सब पंथ है और अपना देश पंथ निरपेक्ष है धर्म निरपेक्ष नहीं है रिलीजन सेक्युलरिज्म इज रिलीजन के बीच में डिस्क्रिमिनेशन नहीं होता पर सनातन धर्म हिंदू एक धर्म है धर्म का अर्थ क्या है हिंदू देखिए बाकी जितने भी पंथ है वो क्या बोलते हैं कि तुम मुसलमान बनो तुम क्रिश्चियन बनो तुम ये बनो तुम बोलो सनातन धर्म बोलते पहले तुम इंसान बन के दिखाओ फिर बाद में काम करो बाकी के फिर देखो कि तुम माता हो तुम पिता हो तुम पुत्र हो ये सब तो वस्त्र है अपने ये शरीर वस्त्र है ये जो हम लोगों ने एक टैग पहन रखा है कि मैं भाई हूँ किसी का मैं किसी का पिता हूँ किसी का बेटा हूँ ये सब एक कपड़ा है वो कपड़ा अगले जन्म में बदल जाएगा आपका हो सकता है जेंडर चेंज हो जाए या फिर हो सकता है आपके कर्मों की वजह से आप पिछले योनियों में चले जाओ तो ये कपड़ा है और जो अपने को मिला उसका अपने को मान सम्मान करना ज़रूरी है दैट्स इट अभी इतना साइंटिफिक होने के बावजूद अगर सनातन का एक खुद का राष्ट्र नहीं हुआ पहले तो पूरी दुनिया सनातन की मतलब हिंदुत्व की थी राम मंदिर राम राज्य ये सब मतलब पूरा अर्थ आता था, था इसमें पर वो धीरे धीरे अलग अलग पंथ बनने लगे ये बनने लगा कलयुग कली प्रभाव है कली का धर्म है सनातन धर्म है बाकी कोई धर्म नहीं ये सब पंथ है बताना चाहूंगे रिलीजन है कि सनातन मतलब क्या है कि मूल सनातन मतलब इनफाइनाइट सनातन मतलब ना जिसका ना आदि है ना अंत है न अंत ये अनंत पैरल यूनिवर्स जितने भी यूनिवर्स है अरे मल्टीवर्स का जिक्र आज के डेट में अपन करते हैं इसका पहले भागवतम में कितनी जगहों पे इसका वर्णन किया गया है जहाँ पे एक बार ब्रह्मा जी आए मतलब ब्रह्मा जी कृष्ण भगवान से मिलने आए थे तो उन्होंने बोला कि द्वारपाल को बोला जाओ कृष्ण भगवान को बोलो कि ब्रह्मा जी आए हैं अब ब्रह्मा द्वारपाल गया अंदर तो कृष्ण भगवान अब समझ गए थे एक्चुअली ब्रह्मा जी को घमंड था अपने ऊपर कि मैं ब्रह्मा हूँ क्रिएटर हूँ यूनिवर्स का तो हुआ क्या कृष्ण भगवान को समझ गया कि ये सीन है तो उन्होंने बोला द्वारका द्वारपाल को पूछने के लिए बोला उन्होंने कि कौन से ब्रह्मा जी अब ब्रह्मा जी कन्फ्यूज कौन से ब्रह्मा जी एक तो ब्रह्मा है तो ब्रह्मा जी चले गए कृष्ण भगवान के पास तो हुआ क्या जैसे वो गए तो कृष्ण भगवान ने बोला उन्होंने पूछा कि ब्रह्मा तो मैं अकेला हूँ मैंने इस यूनिवर्स को बनाया तो उन्होंने बोला एक काम कीजिए आप अपने नेत्र बंद कीजिए और जब मैं बोलूँ खोल लेना दस दस एक सेकंड के बाद नेत्र खोलने के लिए बोला अनंत ब्रह्मांड के ब्रह्मा जी थे जिनमें जिन जिसमें जिन, जिस से कईयों के लाखों सिर थे कई के हज़ार थे कई का एक ही सिर था भगवान ने बोला तुम सिर्फ चतुर्मुखी ब्रह्मा और इस यूनिवर्स के क्रिएटर हो तुमसे ज़्यादा पावरफुल क्रिएटर होंगे वो एक लाख वाले मुख वाले ब्रह्मा जी है और अनंत यूनिवर्स है और इन सब यूनिवर्स के ब्रह्मा जी मुझे पूछते तो जो घमंड था ब्रह्मा जी का कि मैं यूनिवर्स का क्रिएटर हूँ वो चूर चूर हो गया क्यों वो अकेले नहीं थे वैसे अब जो आयाम बोलते हैं डायमेंशन्स वेदों में चौंसठ डायमेंशंस बताए हुए अब मतलब ये चौसठ डायमेंशंस पर अगर स्टडी होगा तो पता चलेगा कितना साइंटिफिक है इतना साइंटिफिक होने के बावजूद अगर हिंदू राष्ट्र नहीं बनता है तो मैं बोलूँगा भाई कुछ नहीं हो सकता कुछ भी नहीं हो सकता